हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। मैं वकार, आप देख रहे हैं मेरा चैनल वकार व्लॉग। आप लोगों को पता ही है मैंने चैलेंज लिया कि मैं 7 दिन में 5000 फॉलोवर मुकम्मल करूंगा। तो आज है इसका डे 6। सुबह को जैसे ही उठता हूँ भाई का कॉल आता है कि चाय लेके आओ। भाई उधर ट्रैक्टर चला रहे थे तो मैं भी बाइक निकालता हूँ और रवाना हो जाता हूँ 120 की स्पीड पे। सुबह का टाइम था तो हम भी मौसम एंजॉय करते हुए निकल जाते हैं। थोड़ी देर के बाद एक सड़क आता है जो जबरदस्ती हमें डिस्को डांस करवा रहा था। तो मैं भाई को बोलता हूँ कि सॉन्ग तो नहीं चल रहा, हम क्यों डांस कर रहे हैं। थोड़ी देर के बाद हम पहुंच गए भाई के पास। चाय देके मैं आता हूँ सीधा काम देखने। तो यहाँ पर मैं काम देख के बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। थोड़ी देर रुकने के बाद मैं बाइक को भगाता हूँ 120 की स्पीड पे घर की तरफ। घर पे पहुंचने के बाद मैं उताक पे आता हूँ। मैं देखता हूँ कि भाई अनाज वाला गोदाम है, उसका सफाई करवा रहे थे। तो मैं गोदाम के अंदर आके देखता हूँ तो एक किसान अपना जज्बात में काम कर रहा था। वहाँ पर काम देखने के बाद मैं चलता हूँ बाहर आने के बाद मैं देखता हूँ तो भाई 120 की स्पीड पे काम करवा रहा था। भाई का काम देख के मैं बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। आगे चल के मैं देखता हूँ कि चूहों ने हमारे चावल वाले बीज ही खा लिए थे। इतना नुकसान होने के बाद मैं फिर से चलता हूँ गोदाम में। गोदाम के अंदर एंटर होने के बाद मैं चलता हूँ वहाँ पे जहाँ से चूहे निकलते थे। सुराखों को देखने के बाद मैं चलता हूँ सीधा सीमेंट लेने। सीमेंट तैयार करने के बाद हम सीधा चलते हैं बैठक पे। गोदाम में एंटर होने के बाद हम सीधा चलते हैं वहाँ पे जहाँ से चूहे निकलते थे और यहाँ पे सीमेंट लगाना स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं ये काम देख के बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। थोड़ी देर के बाद हम सारे सुराख बंद कर देते हैं। सुराख बंद करने के बाद मैं बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। बाहर जब आता हूँ तो कोई नहीं होता, मुझे ही काम करना पड़ जाता है। यहाँ पर काम करने के बाद मैं बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। मुश्किल 1 घंटे के बाद आखिरकार ये काम भी खत्म हो गया। काम खत्म होने के बाद मैं पसीना पोंछने लगता हूँ। काम करने के बाद मैं चला गया सीधा घर क्योंकि गर्मी बहुत था। थोड़ी देर के बाद मैं जब डेरे पे आया तो डॉक्टर साहब बैठे थे। डॉक्टर साहब ने बोला कि मुझे भी व्लॉग मिलो। मैंने कहा ओके डॉक्टर साहब, आप भी व्लॉग में आ गए। थोड़ी देर के बाद एक आइसक्रीम वाला आता है, मैं और अली भाई निकलते हैं आइसक्रीम लेने। यहाँ पर मैं आके देख के बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। हम 2 आइसक्रीम लेते हैं और भाई को देते हैं पेमेंट देने के बाद हम चलते हैं सीधा घर की तरफ। तो मैं जब यहाँ पे आके आइसक्रीम चखता हूँ तो बोलता हूँ नाइस हो गया। तो शाम के टाइम हम निकल जाते हैं जहाँ पे हमारे गंदम पड़े थे उनको उठाने के लिए। तो यहाँ पे ड्राइवर ट्रैक्टर लेके भी आ चुका था। तो मैं आके फयाज भाई के साथ बैठ जाता हूँ। बैठने के बाद थोड़ा साथी मजाक करते हैं। 10 मिनट बैठने के बाद मैं आ जाता हूँ नीचे और देखता हूँ कि एक किसान 120 की स्पीड पे बोरियां सी रहा था। तो बोरियां सीने के बाद ये लोग उन बोरियों को उठाने लग जाते हैं। तो 10 से 15 मिनट के बाद ये काम भी मुकम्मल हो ही गया। तब बोरियां ट्रैक्टर में डालने के बाद ट्रैक्टर डेयरी की तरफ रवाना हो गया। तो ये काम भी मुकम्मल होने के बाद मैं बोलता हूँ कि वाह नाइस हो गया। तो यहाँ पे हम अपने व्लॉग को करते हैं। उम्मीद है कि आपको व्लॉग अच्छा लगा तो लाइक एंड फॉलो करना। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।